जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हाल है। ठीक ठाक है। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर वाफियत से होंगे। ले दोस्तों, आज मैं आपको एक अपने सियालकोटी जोड़े का शो करा रहा हूँ। ये काले मुंह वाले बटेरे पुराने कॉमर्स स्पोर्ट्स वाले, ये देखें माशाल्लाह शो करें, इनके साइज का शो करें, कलर का, बंतर का। ये आज बहुत अरसे बाद ब्रीडिंग सेटअप से बाहर निकाले। ठीक है, आप इनके पंजों पे बिठे लगी हुई हैं, उनसे भी अंदाज़ा कर सकते हैं कि इनको निकाला ही नहीं जाता। तो मैंने कहा चलो आज मैं शो करवाऊँ इस जोड़े का दोस्तों को जोड़ा अच्छा लगे तो माशाल्लाह का कमेंट लाजम कीजिएगा। जोड़ा नोट फॉर सेल है। ठीक है, माशाल्लाह जस्ट फॉर शौक है। इंशाल्लाह ताला इनके बच्चे निकलेंगे तो बच्चे अवेलेबल होंगे। सियालकोटी बटेरे कॉमर्स स्पोर्ट वाले, माशाल्लाह इनका साइज देखें। ले दोस्तों, ये मेल का आई क्लोजअप है। इनकी पलके भी देखे ना, स्लेटी हैं, ब्रीक हैं। ये देखें दोस्तों, ये कबूतर का पार है। ले देखो दोस्तों, ये आप देख सकते हैं कबूतर का साइज देखें। ये देखें, हाथ से ज्यादा लंबा है साइज। ले जी, ये फीमेल का आइस क्लोजअप है। फीमेल का भी साइज देखो कितना बेहतरीन है।